हम सब काफ़ी एक्साइटेड है, वैक्सीन मिलेगा फिर हम अपना मास्क उतार के नॉर्मल लाइफ जी पाएंगे जैसे हम पहले जीते थे। पर ये इतना सिंपल है नहीं और मैं आपको समझाना चाहता हूँ क्यों। सबसे पहले तो इंडिया में जो भी कोविड वैक्सीन आने वाले हैं मिलने वाले हैं वो सब 2 शॉट वैक्सीन है। अगर आपको जानना है डिटेल में कौन से वैक्सीन क्या, वो सब मैंने एकदम सिंपल वीडियो बनाया, आई बटन और डिस्क्रिप्शन में आ जाएगा। 2 शॉट्स मतलब आपको 2 वैक्सीन शॉट्स मिलेंगे फिर जाके आप प्रॉपर वैक्सीनेटेड हो। फर्स्ट शॉट के करीब 1 महीने या 28 डेज बाद सेकेंड शॉट शेड्यूल होगा। फर्स्ट शॉट आपकी इम्यून सिस्टम को प्रिपेयर करता है फाइट करने के लिए, सेकेंड वाला आपका इम्यून सिस्टम को स्ट्रेंथन करता है। अब फर्स्ट शॉट और सेकेंड शॉट के बीच आप प्रॉपरली इम्यून नहीं हो, काफी हाई चांसेस है आप इन्फेक्ट हो सकते हो कोविड-19 से, तो उसे लाइटली ना लो। जैसे आप नॉर्मल प्रिकॉशंस ले रहे हो वैसे ही लेने का। सेकेंड शॉट 28 डेज के बाद हो सकता है गवर्नमेंट सेकेंड शॉट सबका डिले करे और वो सबको फर्स्ट शॉट देना प्रायोरिटाइज करे। फिलहाल तो यही डिसाइड किया गया है कि सबको 2 शॉट्स मिलेंगे और ये भी हो सकता है कि आपका सेकेंड शॉट जो है वो भीड़ भाड़ के वजह से डिले भी हो 1-2 दिन। सेकेंड शॉट के करीब 2 हफ्ते बाद आपकी इम्यूनिटी प्रॉपरली डेवलप होगी अगेंस्ट कोविड। तो ये है, आप जो भी प्लान कर रहे हो ढंग से करो, आप इंपॉर्टेंट हो, सेफ रहो।